आपने तोता को कहीं बार देखा होगा, लेकिन उसके बारे में एक ऐसी बात है जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। सबसे खास बात, तोतों की नकल करने की क्षमता बेहद अद्भुत होती है। वे न केवल इंसानों की आवाज और भाषा की नकल कर सकते हैं, बल्कि दूसरे पक्षियों की आवाजें, फोन की रिंगटोन और यहाँ तक कि दरवाजे की घंटी की आवाज भी बिल्कुल सटीक तरीके से दोहरा सकते हैं। ये कैसे संभव है? तोतों की सुनने और सीखने की क्षमता बहुत तेज होती है। वे बार बार सुनी गई आवाजों को याद रख लेते हैं और फिर उन्हें हूबहू दोहराने की कोशिश करते हैं। एक और रोचक बात, हर तोता बोल नहीं सकता, लेकिन कई प्रजातियां सैकड़ों शब्द और आवाजें याद रखने में सक्षम होती हैं। तोता सिर्फ एक रंग बिरंगा पक्षी नहीं, बल्कि प्रकृति का एक शानदार नकलची कलाकार भी है।